ये राउंड वेल्डिंग हम कर रहे हैं और आप देख लें कि किस तरह हो रहा है प्यारा सा वेल्डिंग। ये राउंड वेल्डिंग हो रहा है। देख सकते हैं ये राउंड का वेल्डिंग कर रहा है चाइनीज़ का चेहरा भी आप लोगों को दिखाएंगे माशाल्लाह। आई थिंक आप लोगों को वेल्डिंग नज़र आ रही होगी। ज़रा मर्जी कर दें। प्यारा सा वेल्डिंग किया है इसने, बहुत प्यारा अच्छा किया है। हम आप लोग में हो भी कह रहा सही नहीं है तो थोड़ा वक्त उसको और राउंड डबल राउंड लगाया लेगा तो फिर सेट होगा। तो इसका एक सैंपल ये भी पड़ा हुआ है जो हमने किया हुआ है, वो आप लोगों को दिखाएंगे। इसमें साफ ये देख लें आप लोग, ये भी है राउंड वेल्डिंग, ये भी है। प्यारा सा लग रहा है, बहुत प्यारा किया है खूब। करंट भी आप लोगों को मशीन के दिखा रहे हैं, वो भी करंट है। ये चाइनीज़ है, बहुत प्यारा बच्चा है, अच्छी वेल्डिंग कर लेता है। आई थिंक आप लोगों को वीडियो मेरा अच्छा लगा और इसी के साथ हम जा लेते हैं इजाज़त।